Manush Kumar Nath, होम्योपैथी डॉक्टर फ्रॉम कोलकाता। आज मैं कोल्ड एंड कफ के लिए वो बताने जा रहा हूँ। ये कफ एंड कोल्ड वेदर चेंज के लिए जो होम्योपैथी दवा है वो दवा आज मैं बताऊंगा। विंटर में वेदर चेंज में किसी का अचानक जुकाम हो गया तो फिर भी रनिंग नोज है तो उसी का एकोनाइट 30 देना पड़ेगा। उसी का साथ किसी का नोज ब्लॉक हो तो उसी का एमोन का 30 देना पड़ेगा। अगर किसी का गला में दर्द थ्रोट पेन हुआ तो उसको फाइटोला का 30 देना पड़ेगा। और किसी का समझे फीवर बुखार हो गया तो थेराम्पस देना पड़ेगा। उसी का साथ कोई शीत दर्द हो तो बेलेडोना 30 जेल्सिबियम 30 देना पड़ेगा। किसी को फीवर हो बुखार हो तो उसी का थेराम्पस 6 देना पड़ेगा। तो बुखार का साथ किसी का शीत दर्द हेडेक हो तो उसको बेलेडोना 30 और जेल्सिबियम 30 देना पड़ेगा। ये फीवर का साथ किसी को बॉडी एक हो तो उसको रास्टस 30 और यूपोटेरियम परफोरिटम 30 देना पड़ेगा। इसका साथ किसी को खांसी हो तो खांसी का स्पॉन्जिया 6, ह्यूमेक 6, ड्रोसेरा 6, पॉपकास कैस्टी 6 ये मेडिसिन देना पड़ेगा। वो किसी का खांसी का साथ वो कफ नहीं बाहर आए तो उसी का एंटीमिटर 6, कैलिबाइकम 6 ये देना पड़ेगा। फिर भी किसी का खांसी का साथ बुखार का साथ स्नीजिंग हो तो उसका एलियम सिपा 6, जास्टिका 6, आर्सेनिक एल्बम 6 ये अच्छा दवा है, ये देना पड़ेगा। किसी का खांसी का साथ उल्टी वॉमिटिंग हो तो उसका ईपी का 30 बच्चों को 6 देना होगा। किसी का खांसी का साथ चेस्ट पेन हो तो ब्राइनिया 30 वो देना पड़ेगा। और खांसी समझे बहुत खांसी हो गया तो उसके तो कॉफ 8 कॉफ सिरप वैक्सन कंपनी का बहुत अच्छा दवा है, ये देना पड़ेगा। अगर ये दवाइयाँ मेडिसिन आप लोग ठीक ठाक खाएंगे तो ये वेदर चेंज विंटर सीजन में आप लोग बहुत अच्छा रहेंगे। फिर भी आप लोग ये विंटर सीजन में गर्म पानी से नहा लीजिए। फिर भी गर्म पानी से गार्गलिंग करिए, गर्म कपड़े पहनना चाहिए और रात में गर्म खाना खा लीजिए। तो ये है विंटर सीजन का ठीक ठाक रखना रखिए। ये वीडियो आप लोग अच्छा लगे तो मैंने को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए।